नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर शिवांगी मलेटिया। आज के इस सुंदर भोर का सेशन एक कहानी से शुरू करेंगे। एक बार गौतम बुद्ध जी ने अपने एक भिक्षु को एक बहुत बड़ी साध्वी के घर भेजा भिक्षा लेने के लिए। रास्ते में उस भिक्षु को भूख लगी और उसने सोचा कि जब मैं पहले एक बहुत बड़ी सल्तनत का महाराज था, मुझे अपने मनपसंद खाने की चीजें मिल जाती थी, और आज देखो मैं एक भिक्षु हूँ और पता नहीं मुझे क्या खाने को मिलेगा उस साध्वी के घर। जैसे ही वे उस साध्वी के घर पहुंचे, उस साध्वी ने बिल्कुल उनकी मनपसंद चीजें बना रखी थी उन्हें भोजन देने के लिए। भिक्षु को देखकर बड़ा ही सरप्राइज हुआ, बहुत ही ज्यादा एकदम अचंभा सा हुआ कि इन्हें कैसे पता कि मेरे मनपसंद चीजें क्या है, मैं तो पहली बार इनके घर आ रहा हूँ। फिर खाना खाते खाते भिक्षु के मन में आया कि काश कोई अच्छा मीठा शरबत मिल जाए तो बस आनंद आ जाए, खाने की पूर्ति हो जाए। और तुरंत से साध्वी एक अच्छा मीठा शरबत ले आती हैं उनके लिए। फिर से वो अचंभित होते हैं, लेकिन एक नियर कोइंसिडेंस समझकर इस बात को जाने देते हैं। शरबत पीते पीते भिक्षु को याद आता है कि कैसे वे भोजन करने के बाद आराम किया करते थे, और इतने में साध्वी ने कहा, आप कतरा क्यों रहे हैं, आप मेरे यहाँ भी आराम कर सकते हैं। मेरी इस कुटिया को बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा अगर आप जैसा भिक्षु यहाँ आराम करके जाएगा। और इस बार भिक्षु बिल्कुल बहुत ज्यादा एकदम से सतर्क हो जाते हैं। उन्हें समझ नहीं आती कि इस साध्वी को मेरे मन में चल रहे विचार, चाहे मैं रास्ते में था, चाहे मैं घर के अंदर आया, चाहे मैं यहाँ बैठ के केवल मात्र खाना खा रहा हूँ, और मेरे मन में चल रहे विचार इन तक कैसे पहुँच रहे हैं भला। वे जल्दी से भागकर वापस गौतम बुद्ध जी के पास आ जाते हैं और उनसे विनम्रता से विनती करते हैं कि मैं आगे से उन साध्वी के घर नहीं जा पाऊंगा। गौतम बुद्ध जी के बार बार पूछने पर भिक्षु उनके सामने एक्सेप्ट करते हैं कि कैसे उनके मन में चल रहा हर एक विचार वो साध्वी पढ़ पा रही थी, और गलती से उस साध्वी की सुंदरता देखकर उनके मन में उसके लिए कुछ कामुक विचार भी आ गए। एंड डेफिनेटली जब उन्होंने सारे विचार पढ़ लिए तो उन विचारों को भी पढ़ लिया होगा। इसीलिए आउट ऑफ शाइनेस, आउट ऑफ बहुत ज्यादा एक शर्मा शर्मी की वजह से वे बहुत ज्यादा उनसे रिक्वेस्ट करने लगे गौतम बुद्ध जी से कि नहीं, अब मैं नहीं जाऊंगा उस साध्वी के घर। गौतम बुद्ध जी ने कहा, तुम्हें दोबारा से उसी साध्वी के घर जाना होगा, लेकिन इस बार फर्क सिर्फ इतना है कि तुम्हें अपने एक एक विचार को ध्यान से देखकर ही विचारना होगा। किसी भी अनचाहे विचार को अपने सिस्टम में आने से रोकना होगा। और अगले दिन ऐसा ही हुआ। भिक्षु जैसे ही उन्होंने पहला पैर आश्रम से बाहर निकाला साध्वी के घर की ओर, उनका संपूर्ण ध्यान केवल अपनी विचार स्थिति पर था। वे अपने एक एक चरण पर संपूर्ण ध्यान दे रहे थे, अपने एक एक शारीरिक हरकत पर पूरा ध्यान दे रहे थे, पूरा फोकस कर रहे थे। और वे आराम से गए, साध्वी के घर भोजन किया और वापस आ गए। जब उन्होंने साध्वी से इस दौरान पूछा कि आप तक मेरे विचार कैसे पहुंचे, तो पता है साध्वी ने क्या उत्तर दिया कि अपने विचार देख देख कर मेरे विचार इतने शक्तिहीन हो गए थे, इतने शांत हो चुके थे, इतने ज़्यादा नीरस या कहिए इतने ज़्यादा शक्तिहीन, एकदम रिलैक्स्ड हो चुके थे कि मुझे अब मेरा सिस्टम क्लियर दिखने लगा है। अब क्लियर सिस्टम के अंदर जैसे ही कोई नए विचार किसी और के आते हैं, मैं उन्हें तुरंत से पढ़ पाती हूँ, मुझे उसके अंदर कोई ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं होती है। क्या हम ऐसा कर सकते हैं? क्या हमें साधु या साध्वी बनने की जरूरत है अपनी लाइफ को उसका सबसे प्योरेस्ट बहाव देने के लिए, उसका सबसे प्योरेस्ट फॉर्म देने के लिए, अपनी लाइफ को जैसी वो है वैसी हो जाने के लिए? क्या हमें साधु या साध्वी बनने की जरूरत है? नहीं, हमें केवल माइंडफुल थिंकिंग करने की जरूरत है। क्या ये हमारे साथ हो सकता है कि हमारा सिस्टम इतना क्लियर हो जाए, इतना सुंदर, इतना विविड और इतना फैलावा आ जाए हमारे सिस्टम के अंदर कि हम कंप्लीट स्पेस को महसूस कर पाएं, शांति को महसूस कर पाएं, स्पेस के अंदर बह रहे प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ लव को महसूस कर पाएं, हमेशा शांत, खुश और ब्लिसफुल स्टेट में रह पाएं? क्या ये हमारे साथ पॉसिबल है? क्या हम कंपल्सिव थिंकिंग जैसे ये मॉडर्न सोसाइटी के डिसऑर्डर से राहत पा सकते हैं? बैठे बिठाए जो मूड्स अप एंड डाउन होते हैं, क्या उससे राहत मिल सकती है? बिल्कुल मिल सकती है, माइंडफुल थिंकिंग से। कैसे किया जाए इसे? सुनने में अच्छा लग रहा है, स्टोरी में भी काफ़ी इम्पैक्टफुल था,
लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे उतारेंगे? सिंपल, टाइपराइटर टेक्निक से। मैं अपने हर एक क्रिया को कोई इंटरेस्टिंग नाम देने की कोशिश करती हूँ, तो क्यों ना इसे मैंने सोचा टाइपराइटर टेक्निक दे दें, क्योंकि इसके अंदर आपको दिन में 3 दफ़ा केवल 2-2 मिनट का अलार्म लगाना है अपने फ़ोन के ऊपर, और उन 2 मिनट में आँख बंद करके जो भी विचार आपके सिस्टम में चल रहे हैं, कैसे भी विचार, आज जब मेरी सास घर आएंगी तो मैं उनसे इस बारे में बात ज़रूर करूँगी। उन्होंने मुझे सबके सामने ऐसे बोला तो बोला कैसे? आपके मन में ये विचार चल रहा है। आप इस विचार को टाइपराइटर की तरह दोबारा से अपने मनोमस्तिष्क पर टाइप कीजिए। आज जब मेरी सास घर आएंगी तो मैं उनसे दोबारा से ये बात करूँगी। उन्होंने सबके सामने मुझे ये कहा तो कहा कैसे? इस तरीके से आप अपने हर एक विचार को दोबारा से टाइपराइट कीजिए। जैसे जैसे आप टाइपराइट करेंगी अपने विचारों को अपने मनोमस्तिष्क के स्क्रीन पर, आपको समझ आना शुरू होगा कि हर विचार और आपके मनोमस्तिष्क में एक दूरी है। विचार और आपका जो एक सम्मेलन है, या एक कहिए कि एक कनेक्शन है, वो इतना क्लोज नहीं है कि हम अपने विचारों को ही स्वयं समझना शुरू करते हैं। हमारे विचार केवल एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो हमारे सिस्टम में टू एंड फ्रो तरीके से आता जाता रहता है। एंड क्योंकि हम विचारों के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते, उन पे कोई फोकस नहीं करते हैं, इसीलिए उनकी गति बढ़ती चली जाती है, उनकी एनर्जी, उनकी शक्ति बढ़ती चली जाती है। जैसे ही हम एक एक विचार को टाइपराइटिंग टेक्निक से पूरा का पूरा अपने मनोमस्तिष्क में रिपीट करते चले जाएंगे, उस विचार और हमारे बीच में एक डिस्टेंस क्रिएट होगा। विचार की गति स्लो डाउन हो जाएगी। इससे पहले कि दूसरा विचार आप सोचें, पहले विचार को जब आप टटोल रही होंगी, दूसरे विचार के आने की जो जगह है वो बनना शुरू होगी। धीरे धीरे 2 विचारों के बीच में स्पेस क्रिएट होना शुरू होगा, एक जगह क्रिएट होनी शुरू होगी। एंड इस स्पेस को कहते हैं थॉटलेसनेस, इस स्पेस को कहते हैं माइंडफुलनेस। बिल्कुल, ये अपने नाम के बिल्कुल कॉन्ट्ररी है। माइंडफुलनेस माइंड का फुल होना नहीं है, माइंडफुलनेस माइंड का सजग होना है, कंप्लीट माइंड की सतर्कता। यानी कि हमारे दिमाग में से कोई भी चीज़ इसके दृष्टि में बिना आए ना जाए बाहर। विचार कल्पनाओं और पिक्चर्स के फॉर्म में भी हमारे दिमाग में घूमते रहते हैं। उन कल्पनाओं को भी एक प्रिंट आउट के समान अपने दिमाग से दोबारा से निकालिए। हर कल्पना को अपने दिमाग से दोबारा से निकालिए और आपको समझ आएगी कि ये विचार और कुछ भी नहीं, एक मूवी की तरह है। एक सिनेमा हॉल में बैठकर आप जैसे दूर बैठे हैं और सामने एक मूवी चल रही है, बिल्कुल वैसे ही आपको अपनी लाइफ के विचार फील होने शुरू हो जाएंगे। शुरुआत में हम 2-2 मिनट की 3 क्रियाएं करेंगे दिन में, लेकिन धीरे धीरे इसकी आदत इतनी बढ़ती चली जाएगी कि मेरे क्वींस के दिमाग से कोई भी विचार बिना इजाज़त के ट्रेस पास करना बंद कर देगा। हमारा दिमाग धर्मशाला बनना बंद कर देगा, जिसमें कोई भी आके कुछ भी फेंक के चला जाए। बिल्कुल नहीं, हमारा दिमाग है, एक पवित्र स्थल है। हमारे जीवन को कौन से विचार रूपरेखा देंगे वो केवल हम पर डिपेंड करता है, किसी और पर नहीं। आशा करती हूँ आपको ये क्रिया बहुत ही आसान लगेगी, और अगर हल्की सी मुश्किलात आए भी तो क्या आज तक हमने कोई मुश्किल काम नहीं किया? क्या माँ बनना आसान था? क्या पत्नी बनना आसान है? एक बहू बनकर पूरे घर को संभालना आसान है? जब तुम ये कर सकती हो तो ये काम तो आसानी से कर सकती हो। नमस्कार।